Now, last time we have discussed about binary search, the manual method. I told you by screen sharing, by illustration, how binary search takes place. Today I'll do the coding, right? Let me. How many of you tried binary search? Only one child, you know, responded me. That was Manav Malhotra. And I would like to appreciate him. Please microphone, mic ko unmute karke sab thoda sa clapping baja do Manav ke liye. Sabka nahi aa raha hai. Please. Hello, excellent. Manav, why don't you say thank you to everybody? Thank you. That's, you know, that is what it should be. Okay, fine. I'll do a quick screen share. Or Abhitak, everybody has given your attendance? Yes or no? Yes, sir. So I am saving the file. उसके बाद और मैं सेव नहीं करूंगा. Attendance सबने दे दिया? Yes, sir. Okay, then I save my file. Excellent. चलो, chat window में भी काफी लोगों ने clapping दिया है मानव तुम्हारे लिए. Good. Fine. Now I do a screen share. Are you aware of that we are shifting to Microsoft Teams? No, sir. Okay. So, no, sir. Within just after annual day, Founders Day, I am a little busy now with the video editing. So, I'll be we'll be starting from class 9th, 10th and 12th. Okay, to begin with. I'll be issuing you your Microsoft user ID and password to each child, right? And then you have to download Microsoft Teams, and then with giving your user ID and password, you have to log in. And Teams is a very, you know, very good platform, structured and closed platform, where every teacher, you know, like I, chemistry teacher, physics teacher, maths teacher, they will have separate channels. In Microsoft, you have the structure is Teams, ek team. टीम में क्या होगा, टीम में जैसे मैंने दिया कंप्यूटर साइंस, ओके, टीम के अंदर होगा चैनल. चैनल का मतलब है सेक्शंस. अगर मैं कंप्यूटर साइंस के अंदर मैं रखता हूं, जैसे मैं पढ़ाऊंगा 12th A और 11th A, तो 12th A विल बी वन चैनल, 11th A विल बी वन चैनल. तो 12th A चैनल में जितने भी बच्चे है 12th A के, तुम लोग का यूजर आईडी सारा वहां रिफ्लेक्ट हो जाएगा, वो सारा मैं ऐड कर दूंगा. तो 12th A will be a separate class, separate channel, मतलब class section basically. And then 11th A में जो भी 11th A वाले बच्चे हैं, उनको मैं add कर दूँगा. So that will become another channel. So it will be a closed platform. So whatever you do, that will remain in your class section. And again, similarly for physics, chemistry, maths. Now इसमें इतना interesting चीज है, मैं भी यही सोच रहा क्या जबरदस्त programming किया है, जैसे निपुण सिंगल. निपुण सिंगल विल बी अपियरिंग इन माई चैनल एज वेल एज केमिस्ट्री की उस चैनल में. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सिमिलरली मैथ्स की सेक्शन में. तो निपुण अगर मेरा सब्जेक्ट में कोई असाइनमेंट भेजता है तो मेरा चैनल में सेव हो जाएगा, मीन्स आई विल बी एक्सेसिंग इट. तो सिमिलरली केमिस्ट्री में केमिस्ट्री. सो इट इज अ ब्यूटिफुल स्ट्रक्चर. ट्रेनिंग मैंने अटेंड किया था, I found out it's very good. Zoom में क्या है, it is an open-ended, मतलब ये basically it is meant for video conferencing in a corporate sector, मतलब multiple people video conferencing too. It is not exactly, it is, the objective is not educational, it is basically for the corporate sectors. Clear हूँ मैं? सिद्धार्थ, तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ. सिद्धार्थ बांगा, समझ में आ गया?
यस सर समझ आएगा. वेरी गुड सिद्धार्थ, तुम कभी तुम एक बार वीडियो ऑन करके मैं तुम्हारा चेहरा देखना चाहता हूँ. नहीं मैं नया नहीं हूँ सर. मैं सर, ये क्या तरीका हो गया, बिना नहा के पढ़ने बैठ गए. मैं हंस देता हूँ. हाँ तो मैं हंसना मैं फेस देखना चाहता हूँ सिद्धार्थ. नहीं दिखाओ ना, क्या हो गया, मैं कोई बाहर वाला थोड़ी हूँ. ऐसा मैं कल दिखा दूंगा. चलो एनीवेज, द वे यू फील कंफर्टेबल. नाउ आई स्टार्ट माय कोडिंग. पाइथन शुरू कर दिया है. टाइम लगता है, मेरा लैपटॉप भी ना, दिस इज आउटडेटेड. ओके नाउ द शेल इज इन फ्रंट ऑफ यू. आई विल डू बाइनरी सर्च. आई डू अ न्यू फाइल. ओके नाउ बी सर्च. राइट नाउ इन बाइनरी सर्च हमें सबसे पहले करना क्या है. फर्स्ट लाइन कौन आंसर देगा, और इसको बी सर्च को कॉल कर देना. कोडिंग में मेरे को हेल्प करो. हु इज हेल्पिंग मी, एनीवन? सर मानव. पहले क्या करूं, see no answer, this is, you know, this is not accepted. It has, it is a input. Please, it is a collaborative tool. ये one way method नहीं है. तुम लोग काफी लोग ऐसे करते हो, video off करके breakfast कर रहे हो, इधर उधर देख रहे हो. I can understand. ऐसे करने से you will not, you know, follow it seriously. Later on again you will have to study. Online class का मतलब है, you know, everybody's video should be on until unless there is a data problem. So I will have a, you know, eye contact, which is very important. इसलिए मैं अपना वीडियो ऑन करके रखता हूँ, जिससे तुम्हें समझने में आसानी हो. मैं अगर ऑफ करके रखू ना तो ये बड़ा मैकेनिकल हो जाएगा और काफी लोगों को ढंग से समझ में नहीं है. ठीक है, तो प्लीज मेक श्योर दैट यू सिट विथ सम प्रोटोकॉल that you are attending a class. ऐसा ना जो मैं ऑफ करके इधर उधर घूम रहा हूं, माइक तो ऑन है, सुनाई दे रहा है. That should not be the thing. Otherwise you lose. Remember, these are all the classes which are going on. They are normal classes. Okay, these will not be repeated. So you have to maintain the protocol. Okay, तो इनपुट करना है मेरे को, क्या इनपुट करना है, नंबर ऑफ वैल्यू. सपोज मैं थोड़ा सा डिफरेंट करता हूं, मैं कहता हूं बाइनरी सर्च खाली सर्च करेगा. ओके, एंट्री वगैरह नीचे होगा. इफ मैं थोड़ा सा डिफरेंट कर देता हूं, इफ नेम, तो इट विल बी इजी फॉर यू टू यू नो कोड द रेस्ट ऑफ द. मैंने यहां पे एक दिया प्रोसेस, सॉरी आई से इनपुट वन कर देता हूं, बिकॉज इनपुट एक फंक्शन है. तो राइट एंड देन आई कम टू डेफ इनपुट सी. ओके नाउ व्हाट आई डू इज आई नीड टू आस्क द यूजर नंबर ऑफ वैल्यूज जो यूजर डालना चाहता है, जिसमें से सर्च होगी. ठीक है, एन इज इक्वल टू इन. मैं अभी जो कोडिंग कर रहा हूं ना, फंक्शंस यूज कर रहा हूं, थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड वे में कर रहा हूं, क्योंकि धीरे धीरे यू नीड टू फॉलो सर्टेन स्ट्रक्चर्स वाइल यू प्रोग्राम, क्योंकि तुम अभी धीरे धीरे एडवांस की तरफ बढ़ रहे हो. ओके, नंबर ऑफ वैल्यूज हैज बीन एंटर्ड. अब नंबर ऑफ वैल्यूज एंट्री हो गया, अब लूप चला के एक एक वैल्यू एंट्री करना है. अगर n 5 है तो 5 वैल्यू एंट्री करना. तो फॉर आई इन रेंज n, मैंने n इसलिए किया,
एक्चुअली एन तक नहीं चलेगा, एन माइनस वन तक चलेगा, राइट। बट आई होप एवरीबडी नोज इट दैट अगर मैं रेंज फंक्शन में खाली एन दिया, दैट मीन्स माई डिफॉल्ट बिगिनिंग इज जीरो। सो जीरो से एन माइनस वन तक चलेगा। तो और मैं ये वैल्यूज लिस्ट पे डालूंगा तो लिस्ट की फर्स्ट इंडेक्स जीरो होता है, तो इसीलिए हमारा काम हो जाएगा, राइट। तो ऊपर मैं एक लिस्ट भी बना लेता हूं, लिस्ट बना लिया। सबसे पहले एक्स में एंट्री कर लेता हूं, उसके बाद मैं लिस्ट पे डालूंगा। इवन यू नो यू कैन स्ट्रेट enter into the list instead of taking x, that also you can do, but I will advise you वैसे करने की जरूरत नहीं है कि sometimes जो checker होता है ना CBSE या board में, तो उनको उनके लिए easy तरीका ही better है। थोड़ा सा अगर memory ज़्यादा ले रहा है तुम्हारे program में उससे फर्क नहीं पड़ता, बट योर प्रोग्राम शुड बी वेरी सिंपल एंड इजी टू अंडरस्टैंड। एक्स ले लिया, अब मैं एल डॉट अपेंड यूज कर लू, राइट। तो माई एंट्री इज ओवर, क्लियर। एंट्री में कोई दिक्कत है किसी को? ओके, अब जैसे मेरा एंट्री हो गया, एक तो मैं एंट्री के बाद मेरे को क्या करना है, सॉर्ट करना है ना। तो सॉर्ट के लिए तो हमारे पास एक फंक्शन है डॉट सॉर्ट, है ना, लिस्ट के साथ। आई कैन यूज दैट इंस्टेड ऑफ राइटिंग द कोडिंग। बाइनरी सर्च में यू कैन डू एल डॉट सॉर्ट, बट इफ द क्वेश्चन इज फॉर बबल सॉर्ट, सिलेक्शन सॉर्ट, इंसर्शन सॉर्ट, वो जो डिफरेंट सॉर्टिंग टेक्निक्स है, फॉर दैट यू नीड टू राइट द कोड। ओके, उसके लिए जो भी कोड है वो लिखना पड़ेगा, ना कि खाली मेथड यूज करो एल डॉट सॉर्ट, तब वैलिड नहीं होगा। ओके, तो एक तरीका है मैं यहीं से कॉल कर दूं, लूप के बाहर आके मैं एल डॉट सॉर्ट कर दिया, तो मेरा असेंडिंग ऑर्डर में हो गया। सपोज आई हैव टू सॉर्ट इन डिसेंडिंग ऑर्डर, क्या करूं, हु गिव्स मी द आंसर, चलो मैं किससे पूछूं, लेट मी सी। हमारे पास कौन कौन है, प्रेरक है, इस प्रेरक देयर, नो, लक्ष्य गेरा देयर, ओके, अनीशा देयर, I think Anisha is there. Anisha? Yes, sir. Children, where are you? If I call your name, why do you take so much time? Sir. Okay, Anisha, can you tell me L dot sort? Kar rahe so to ascending order ho jayega. Suppose I want to make it a descending order. What do I do here? Reverse equal to true. Oh, excellent, excellent, Anisha. Children, clap, clap again for Anisha. Oh, excellent, excellent. Thank you, thank you. Now, what do I do is, the sort mera ho gaya, right? Ab mere ko binary search function mein L ko bhejna hai. I hope you understand. L to mera input ke andar defined hai na, input function, input one, sorry. मैं फिर गलती कर गया था। इनपुट वन के अंदर ये सारा डिफाइंड है, तो एल भी अंदर ही डिफाइंड है। अब नाउ मेरे को एल को बाइनरी सर्च में भेजना है। यू नो, भेजने का दो तरीका है, एक मैं एल को ग्लोबल बना दूं, ठीक है, और दूसरा है मैं पैरामीटर पास करूं। मैं दोनों तरीका बताऊंगा, पहले मैं पास करता हूं, तो आई कॉल बी सर्च। तुषार वर्मा आउट हो गया, उसे ऐड कर दो। तुषार वर्मा तो वेटिंग रूम में तो नजर नहीं आ रहे, तो पता नहीं उसका मैसेज आया। हाँ आया, आया, ठीक है, ठीक है, थैंक यू, थैंक यू, कर दिया है।
तुषार वर्मा इज ज्वाइनिंग, ठीक है। बी सर्च मैं एल को पास कर दिया, राइट। अब बी सर्च का मैं यहां पर भी एल लिखूं या कुछ और नाम भी दे सकता हूं, ठीक है। मैंने एल लिया। अब नाउ बी सर्च फंक्शन के अंदर एल आ चुका है। अब बी सर्च को करना क्या है, उसको एक आइटम को सर्च करना है, राइट। अब कौन से आइटम को सर्च करना है, क्या दैट आई कैन स्टोर एंटर द वैल्यू इन बी सर्च इटसेल्फ और आई कैन डू इट हियर इनपुट वन में ही ना, मैं यूजर से पूछ लेता हूं आइटम इज इक्वल टू इंट इनपुट एंटर द वैल्यू टू सर्च, ओके। तो देखो मेरा ना कीबोर्ड में दिक्कत है, ई के ऊपर ना डबल आ जाता है, ये डबल कोट्स में मेरा दिक्कत है लैपटॉप में। चलो एक्सेलेंट, आइटम आ चुका है। अब बी सर्च को तब खाली मेरे को व्हाट डू आई नीड टू सेंड, एल एंड आइटम, दो चीज मेरे को भेजना है, एल और आइटम। तो इसी सीक्वेंस में मेरे को बी सर्च के अंदर आइटम को भी ले लेना है। नाउ बी सर्च फंक्शन के अंदर दो चीज आ गया, एल एंड आइटम। इसको सेव कर लेता हूं बिकॉज माई लैपटॉप डजंट हैव बैटरी, तो अगर लाइट चला जाए तो आई विल लैंड, ओके, bs.py कर, ठीक है। नाउ एल कॉमा आइटम आ गया, नाउ आई हैव टू डू माई कोडिंग। अब तुम ध्यान रखोगे, हमने तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर किया, ठीक है, बाइनरी सर्च में। एक है लो, स्टार्टिंग में लो की वैल्यू जीरो रहेगा और हाई की वैल्यू रहेगा, हु कैन टेल मी हाई की क्या वैल्यू रहेगा, एन। एन तो यहां पे अवेलेबल नहीं है क्योंकि एन तो नीचे इनपुट वन में अवेलेबल था, तो जो यूजर पुट करेगा जो हाई यूज। No, I want a good answer. Length of L minus L 1. Count. Excellent, excellent. Who has given this answer? Khushi or Anisha? Anisha. Oh, Anisha, excellent. Why one more? Ye to jada clapping hona chahiye. Please, all of you. प्लीज क्लैप, इसमें तुम लोग माइजरली बिहेवियर करने से मुश्किल है। यस, गुड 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 गुड, थैंक यू। सो दिस इज एन एक्सलेंट आंसर अनिशा, कीप इट अप। ओके, लेंथ ऑफ एल माइनस वन, व्हाई इज दिस सो, बिकॉज लेंथ ऑफ एल मतलब अगर सपोज यूजर ने एन नीचे इनपुट वन में एन में 10 डाला है, ठीक है, अब दैट मींस हमारा एल में कितनी वैल्यू गई, एल डॉट अपेंड एक्स कितना बार चला, 10 बार चला, राइट। और एल की ध्यान देना है, एल का जो 9th इंडेक्स है उसमें लास्ट वैल्यू है, लेकिन पहली वैल्यू 0th इंडेक्स में है, तो टोटल कितनी हो गई, 10। तो अगर हम यहां एल हमने पास किया हुआ है बी सर्च में, तो हम लेंथ ऑफ एल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर मैं यहाँ एन माइनस वन किया तो दिक्कत आ जाएगा, बिकॉज एन इज एक्चुअली डिफाइंड इन इनपुट वन, उसकी कोई पहचान नहीं है बी सर्च। अगर हमें एन यहाँ चाहिए तो हियर, यू नो, हियर आई हैव टू सेंड एन, ऐसे एन करके, फिर यहाँ कॉमा एन करके और फिर यहाँ पे एन करूं, नाउ एन माइनस वन करूं। ये क्लियर है सबको? निपुण क्लियर है बात? यस सर। वेरी गुड। तो अभी एक्चुअली ये एन वाला जो है ना, वो थोड़ा सा वेरिएबल्स एक्स्ट्रा हो जाता है, इसलिए आई अवॉइड एन, सिंपली लेंथ ऑफ एल माइनस वन। एक्सेलेंट। नाउ मिड इज इक्वल टू लो प्लस हाई और फिर ब्रैकेट में करके
क्या करूं? तुषार वर्मा, क्वेश्चन टू यू, क्या करूं मैं? No answer. Question is passed to Chetan Kakriya. Chetan, what do I do? Divide by 2. Divide by 2. Gaurish, is Chetan correct? No answer. Khushi, is Chetan correct? सर मेरे को वॉइस बहुत लैग करके आ रही है, रिपीट करना। मैं ये पूछ रहा हूँ, इज चेतन करेक्ट? चेतन ने डिवाइड बाय टू किया है, इज ही करेक्ट? सर डबल डिवाइड होगा। यस, वेरी गुड, अगेन अ क्लैप फॉर खुशी। डबल डिवाइड होगा बिकॉज वी आर डूइंग द फ्लोर डिविजन। नो क्लैपिंग फॉर खुशी। तुम लोग ना लोग दूसरे को अप्रिशिएट करने में बहुत कंजूसी करते हो और खुद को बोलते हो एम्पैथेटिक, कंपैशनेट। ये दो वर्ड फिक्स नहीं होता है। ओके, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। सो ठीक है, अभी अब देख रहे हो ज्यादा कर रहे हो। मिड इज इक्वल टू लो प्लस डबल डिवाइड टू, इसलिए मैंने किया था। इफ यू, हाँ चेतन हैज अ क्वेश्चन। चेतन, Chetan, you have raised your hand. You have a question? No question. Unnecessary, do not raise your hand. Okay. Now what I do is, मैंने जैसे बोला था एक flag variable लूंगा, flag के अंदर डाल दिया false. Right? Oh, spelling गलत कर दिया मैंने. अब सर, हाँ सर, डाउट है, पूछो। सर हम फ्लैग की जगह और कोई वेरिएबल ले सकते हैं? चलो फ्लैग की जगह निपुण ले लेता हूँ। तुम लोग जब इतना बोल रहे हो, निपुण ले लेता हूँ। अब खुश, ओके क्विकली, आई नीड टू, 10 मिनट बचा हुआ है। निपुण इज इक्वल टू फॉल्स व्हाइल, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, एक लूप चला रहा हूं, राइट, while Nipun, okay, yeah while true, infinite loop, okay, while true I say that if L of mid double is equal to item, अगर मेरा सही निकल आता है तो मैं क्या करूंगा, flag is equal to true कर दूंगा, okay? इसके बाद L if L of mid, अब मेरा sir, हाँ बोलो बोलो। सर ये फ्लैग इज इक्वल टू ट्रू है और ऊपर निपुण इज इक्वल टू फॉल्स, सर ये सेम ही होगा वेरिएबल? सॉरी, मैं भूल गया जो मैंने निपुण किया था, सॉरी, निपुण, वेरी गुड। तो आइटम अगर मिट के इस तरफ रहा, इफ यू रिमेम्बर हमने लो को चेंज किया था, लो इज इक्वल टू मिट प्लस वन, एल्स लास्ट ऑप्शन बचा हुआ है हाई इज इक्वल टू, जो अगर इस तरफ हुआ हाई इज इक्वल टू मिड माइनस, ओ ये क्या लिखा, आइटम से अगर मिड, आइटम इज लेस देन, सॉरी ये है, अगर मेरा एल मिड से आइटम बड़ा है तो लो इज इक्वल टू मिड, एल्स, हाँ ठीक है, नाउ इट्स ओके।
सो निपुन इज इक्वल टू ट्रू करने के बाद मैं ब्रेक हो जाऊंगा बिकॉज मेरा काम हो गया है. अब लूप के बाहर व्हाट डू आई राइट, आई जस्ट चेक इफ निपुन डबल इक्वल टू ट्रू प्रिंट सर्च सक्सेसफुल. ओके else print oh sorry done. Any doubt here? Quick, because I'm running out of time now. No. तो मैं इसको रन करूं. लेट अस रन इट. ओके तो F5 आई एंटर 5 वैल्यूज. ओके अब देखो मैं ना उल्टा सीधा डालूंगा, सॉर्टेड वे में नहीं डालूंगा, मैं उल्टा सीधा डाल रहा हूं. अब इसमें से मेरे को सर्च करना है 17. कहां कुछ भी नहीं हुआ. दैट मीन्स आई हैव डन सम प्रॉब्लम. आई विल कम बैक टू माय कोड. कहां पे प्रॉब्लम हुआ कोई बता सकता है? इनपुट वन में आया, वैल्यूज एंट्री होगी, एल डॉट सॉर्ट हो गई, एंटर एल और आइटम दोनों भेज दिया. ठीक है, इधर आ गया. सेकेंड फंक्शन कॉल नहीं किया. हाँ कहाँ सेकेंड फंक्शन? यहाँ इनपुट वन कॉल हुआ, इनपुट वन से यहाँ आया, बी सर्च कॉल हुआ. बी सर्च सर इनपुट वन कॉल किया. इनपुट वन ये देखो ना, नीचे देखो ना, इफ नेम इज इक्वल टू मेन इनपुट वन कॉल. सर नहीं दिख रहा. हेलो अब दिख रहा है? यस सर. हाँ इनपुट वन कॉल हुआ, यहाँ से आया, फिर आई हैव कॉल्ड बी सर्च, बी सर्च में आ गया. हाँ फिर अच्छा यहाँ पे नहीं, ठीक है, लो इज इक्वल टू हाई, हाई मिड सब कुछ हो गया. अच्छा एक इंटरेस्टिंग चीज जो हमने मिस किया है, क्या मिस किया है कोई बता सकता है? जो भी बताएगा उसका आईडी में हो जाएगा. नो मिड इज इक्वल टू सर Yes, जो मिड वाली स्टेटमेंट है वो लूप के अंदर आनी चाहिए ना. कौन सा? ये देखो हम ऐसे कर सकते हैं, पहले मिड कैलकुलेट हुआ राइट, फिर एल मिड चेक हो गया, फिर से मिड दोबारा कैलकुलेट होगा राइट, तब जाके तो हम आगे बढ़ के फिर एल मिड चेंज हो. ओके दिस मिड नीड्स टू बी कैलकुलेटेड अगेन लूप के अंदर. ऊपर से होने के बाद मैं तो चेक किया गया. आइदर यू डू दिस और इस मिड को यहां से पिकअप करके एकदम फर्स्ट स्टेटमेंट रख दो, नीचे वाला हटा दो लूप के अंदर. एनीवे ओके लेट्स ट्राई आउट अगेन. लेट्स सी 5 वैल्यूज. अब थोड़ा सा ऐसे ऐसे वैल्यू ले लेते हैं बिकॉज आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम. अब मैं चेक करता हूं 4 को, सर्च सक्सेसफुल. ओके फिर दोबारा रन करें, एक अनसक्सेसफुल वाला भी देते हैं. F5 8 वैल्यूज. ये थोड़ा सा ना फुल स्क्रीन कर देता हूं. हाँ नाउ इट हैज कम. मेरे को सर्च करना है सपोज 12 तो इसमें है नहीं, तो क्या आना चाहिए 12 में? सर्च अनसक्सेसफुल आया तो नहीं. क्यों नहीं आया? हु कैन टेल मी क्यों नहीं आया? निपुन इज इक्वल टू ट्रू. हु कैन टेल मी? दैट मीन्स देखो हम लूप से बाहर नहीं निकल रहे राइट. हमें लूप कब तक चलाना है? While जब तक हमारा लो
लेस देन इक्वल टू हाई है, ठीक है, इनफाइनाइट लूप नहीं, क्योंकि एक टाइम आएगा जब मेरा पूरी लिस्ट हम हाफ हाफ करते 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 खत्म हो जाएगा, उसके बाद और लिस्ट में बचा नहीं रहेगा सर्च करने के लिए। अगर बचा हुआ नहीं है इसका मतलब क्या है, दैट मीन्स वैल्यू नहीं है, तो इट विल बी सर्च। आई रन इट अगेन, सो आई से फाइव वैल्यूज क्विकली, 5, 7, 9, 3, 1 सर्च मैं करता हूं 8 सर्च आंसर्स। अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू? आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर। हाँ, दिस इज कॉल्ड प्रोग्रामिंग, यू नो। प्रोग्रामिंग में कभी भी कोई भी चीज ना करेक्ट नहीं करना है पहले, करेक्ट अगर पूरा करोगे तब तुम्हें समझ में नहीं आएगा। तो मैंने इंटेंशनली वहां पे ट्रू दिया था जिससे तुम्हें पता चले एग्जैक्टली, मतलब लॉजिक को एग्जैक्टली तुम्हें पता चले कहां पे हम लोग सही जा रहे कहां पे गलत जा रहे। ओके, तो ये जो मिड जो हमने कैलकुलेट कर रहे हैं इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको यहां ना देके हम शुरू में भी दे सकते हैं, यहां पे, जस्ट यहां पे, यहां पे। अगर मैंने यहां दे दिया ना, देन आई डोंट नीड दिस स्टेटमेंट हियर। क्लियर ऑल ऑफ यू? यस सर। एंड रेस्ट ऑफ यू, ऑल ऑफ यू क्लियर? यस सर। ओके, वेरी गुड। बट आई कुड सी ओनली द पार्टिसिपेंट्स आर वेरी लेस, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? यस सर। तो लाइक हमारा प्रोग्राम में एम क्या था हमारा? एम था एक सेट ऑफ वैल्यूज हमने एंट्री किया है, ठीक है, एक सेट ऑफ वैल्यूज है, उसमें से मेरे को एक आइटम यूजर एक आइटम देगा उसको सर्च करना है, मतलब उस स्क्रॉल डाउन करना है थोड़ा सा। हाँ, किया मैंने स्क्रॉल डाउन, और करूँ? हाँ सर, पूरा ही कर दो। कर दिया सर, सेंड कर दे। ओ, स्क्रॉल किया सेंड करने के लिए? सर नहीं, वो क्या है ना, उसको चाहिए। अच्छा अच्छा अच्छा, आई विल सेंड इट। क्या था आप सब बता रहे थे? हाँ, एम तो यही था ना, जो सेट ऑफ आइटम्स है उसमें से एक आइटम को सर्च करना। अब सर्च करने का दो तरीका है, एक लीनियर सर्च, एक बाइनरी सर्च। अब बाइनरी सर्च का एडवांटेजेस है, मैं नेक्स्ट क्लास में ना मैं तुम्हें बताऊं बाइनरी सर्च इतना पॉपुलर क्यों है, उसको टाइम बहुत कम लगता है, which I'll tell you in the next class, because less than 1 minute left, I think I must stop here. Okay? Thank you.